जैसी आँख जैसी लग रही है ना, तो अभी भाई बिल्ली की आवाज़ आ रही है एकदम, जैसे बिल्ली होती है ना वैसी कर रही है भाई बिल्ली, मतलब बट वो है क्या ये समझ में नहीं आ रहा है। कुछ तो है बट अभी आसपास नहीं आया है वो, जो भी है। ऐसा होता है ना भाई, चिकन की खुशबू सूंघ के जानवर आ ही जाता है। अगर सुबह तक वो जो चिकन है वो गायब रहा, हमने बाहर ही रखा, ऐसी बात नहीं है, तो समझना कुछ ना कुछ था बाहर। इसका बहुत है भाई, शेर घूम रहा अगल बगल हमारे यार, हम क्या कर सकते हैं बताओ। सही बात है। और अपन लोग ऐसी लोकेशन में आते हैं ना भाई, जहाँ पे हमेशा रिस्क की मामला रहने वाला है, अपन लोग ऐसी लोकेशन में आते हैं। हम ये नहीं देखते कि भाई कोई दिक्कत नहीं, बट आप लोगों को कंटेंट मिलना चाहिए। तो आग देख रहे हो भाई, क्या तगड़ी आग लग गई है, और अभी आग में ना ये पंजे भुने जा रहे हैं, जिनका टेस्ट काफ़ी खतरनाक रहने वाला है। अभी तक तो फिलहाल हमारे टेंट के आसपास कुछ नहीं आया है, क्योंकि अपन लोग का जो चिकन वगैरह था ना वो बाहर ही पड़ा, अभी तक तो कुछ नहीं आया भाई, झूठ क्यों बोलना है। बट जो आवाज़ें आ रही थी भाई, तो हेलो एंड वेलकम गाइस, कैसे हो सारे के सारे, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और आपका भाई बिल्कुल बढ़िया है। तो फिलहाल यार आज का व्लॉग भी आपके मैंने स्टार्ट कर ही दिया है मेरे, तो भाई अंधेरा देख के आप लोगों ने गैस कर लिया होगा कि आज का क्या सीन रहने वाला है। आज का सीन रहने वाला है कि आज हम जा रहे हैं फिलहाल दोबारा से नाइट कैंपिंग के लिए, वो भी डीप फॉरेस्ट, मतलब घने जंगल में जा रहे हैं, जहाँ की भाई जानवरों का फुल खतरा रहने वाला है। तो आज हमारी टीम में आर्यन भाई और करंदा। तो करंदा तो आपने हमारी टीम में पहले भी देखी है, बट आज नया बंदा है आर्यन। तो चलते लेट्स गो और देखते हैं कि क्या सीन रहता है। बाकी अभी टाइम हो गया 8, और मैं सोचता हूँ टाइम से निकलूँ, बट भाई मुझे निकलते निकलते टाइम इतना लग ही जाता है। तो चलते बिना देरी करे, लेट्स गो, निकलते हैं जंगल में। और तो हेलो गाइस, फिलहाल अभी हम लोग निकल चुके हैं जंगल की तरफ, और अपने लौंडे लोग ये सारे आ गए हैं। तो जा रहे हैं भाई, अभी तो आपको पीछे घरों की लाइट दिख रही होगी, क्योंकि अभी जस्ट हम निकले हैं जंगल की साइड। तो चलते हैं लेट्स गो और देखते हैं कि आज भाई कितनी गहराई में जाने वाले जंगल के। भाई उस दिन जिस दिन हम फर्स्ट टाइम गए थे ना, उस दिन मान के चलो कि करीबन 2-2.5-3 किलोमीटर हम लोग जंगल के अंदर घुस गए थे। बट आज देखते हैं कि भाई कितना अंदर जाने वाले हैं। तो चलते हैं लेट्स गो, दिखाते हैं अंदर का सीन। आर्यन भाई कैसा लग रहा है? कैसा लग रहा है? बढ़िया लग रहा है एकदम, बहुत मज़ा आ जाने वाला है क्या? लेकिन जंगल बहुत डरावना है। हाँ हाँ, जंगल तो बहुत खतरनाक है भाई, कुछ भी कह लो। और अपना आज ना पानी बहुत है, क्योंकि हर बार वहाँ से ऐसा होता है ना भाई, अपन लोग कैंपिंग में जाते हैं और अपन लोग का पानी कम पड़ जाता है। तो आज इसी चक्कर से हमने कहा कि भाई पानी ज़्यादा लेके चलते हैं। तो हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग पहुंच चुके हैं अपनी लोकेशन में, और यहाँ पे ना बिल्कुल सा अंधेरा बंधेरा भाई। तो लेट्स को पहले अपना कैंप सेटअप करते हैं और आग लगाते हैं। सबसे मेन क्या रहता है जंगल में आके आग लगाना। एक्चुअली अगर आग लगाएंगे ना तो ज़्यादातर जानवर क्या रहता है पता है, आग से ना दूर रहते हैं। हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग का टेंट लग चुका है, और करंदा ने बहुत मेहनत करी भाई इसमें। करंदा अंदर गद्दे उद्दे लगा दिए, मस्त बिछा दिया, और अब प्याज व्याज काटते मस्त। और देखो भाई सामने के नज़ारे, पूरा अंधेरा है भाई, देखो चारों तरफ आप लोग को सिर्फ ये झाड़ी माड़ी और अपना सामान है यहाँ पे, और पूरा अंधेरा। और एक करंदा बाहर आ गया अपना, चले जो भी है। तो हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग प्याज टमाटर कट रहा है, हमारा करंदा काट रहा है, और अपना सामान वामान सारा रेडी हो चुका है, बाहर रख दिया। और कैंप भी अपना फिलहाल पूरा रेडी है। और अपने आज जो शेफ़ है ना भाई, जो अपने शेफ़ रहने वाले हैं वो रहने वाले हैं करंदा, जो कि भाई चिकन बनाते हैं एक नंबर। इनके हाथ का भी चिकन खाओ तब आपको पता लगेगा कि भाई क्या टेस्ट क्या होता है चिकन का। मैं होटल भूल जाओगे। हाँ बस, मैंने ना एक ही बार चिकन खाया इनके हाथ से, और एक नंबर लगा। आज वही चिकन करंदा दोबारा हमें खिलाएंगे, और काफ़ी मज़ा आ जाने वाला है। तो लेट्स को कैंपिंग के फुल मज़े लेते भाई, यही ज़िंदगी है, जियो मस्त मज़े से, कोई दिक्कत नहीं है। खतरा भी है, ऐसी बात नहीं है, खतरा तो खतरा है भाई। अपन लोग ऐसी लोकेशन में आते हैं ना भाई, जहाँ पे हमेशा रिस्क की मामला रहने वाला है। अपन लोग ऐसी लोकेशन में आते हैं, हम ये नहीं देखते कि भाई कोई दिक्कत नहीं है, बट आप लोगों को कंटेंट मिलना चाहिए, ठीक है। अब हम सिंपल सी जगहों में जाएंगे तो आप लोग कहेंगे कि भाई क्या कैंपिंग चले, ऐसे तो कोई भी कर देगा अटरम सटरम। बट ऐसी जगहों में जाओ ना जहाँ लोग देखना पसंद करें कि भाई कौन सी लोकेशन में आगे क्या होने वाला है, थोड़ा वो रहता है ना भाई अंदर सस्पेंस। तो चलो लेट्स को खाना बनाते हैं, उसके बाद देखते हैं कि क्या सीन रहता है। और चलो भाई अभी अपने लोगों का प्याज और टमाटर डल गया है, तो अब ग्रेवी बनेगी इसकी मस्त। और इस बार तो मसाले के डब्बे भी अपने पास है। चलो लेट्स को देखते हैं कि क्या सीन रहता है आगे। अब देख लो भाई क्या ग्रेवी बन रही है तगड़ी वाली, आज तो मज़े आ जाने वाला है? और क्या, आज तो बनाएंगे बहुत तगड़ा। देखो मीट में सब्जी बनाने का इतना शौक है ना, माँ कसम मुझे बहुत ही शौक है। हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग का चिकन रेडी हो रहा है भाई, देख सकते हैं एकदम से अभी सूखा सूखा सा दिख रहा है। अभी हमने इसमें बिल्कुल पानी नहीं डाला, पता है। और पानी कब डालेंगे अब, कितनी देर में? अभी बन रहा है, अभी तो अभी तो पानी छोड़ रहा है, फिर डालेंगे। छोड़ रहा है का, देख लो भाई खुशबू तो ऐसी आ रही है ना, एकदम नाक में घुस रही है खुशबू उसकी। इनको भी यार कहीं किसी जानवर पे ना आ रही हो यहाँ खुशबू, बहुत दिक्कत आ जाने वाली है।
ये देख रहे नीचे भयंकर बहुत तगड़ा भाई। हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग का चिकन बन रहा है बाहर पे और लौंडे सारे अंदर घुस गए हैं देख रहे हो। और आज पानी की भी दिक्कत नहीं भाई, पानी भी काफ़ी है। तो चलो लेट्स गो, थोड़ी देर अपन लोग भी अंदर जाते हैं। करंदा हम भी आएंगे, आ जाओ। लेट्स गो। देख लो भाई सामने की लोकेशन देख लो एक बार, लोकेशन बहुत खतरनाक है भाई। और बाकी अपना चिकन तो बाहर पे पक रहा है मस्त। अरे इसके अंदर अभी 50 पैक होगा, गर्म हो जाएगा। देख ले गर्म होता है इसके अंदर, ऐसी बात नहीं। चलो आदत वाईफाई की होगी तो वाईफाई खुल जाएगा। हाँ वाईफाई की होगी तो वाईफाई खुल जाएगा। वाईफाई मत खोल यार। चिकन का ही बाहर ध्यान देना, आगे से कोई खा के ना चली जाए भयंकर। कोई जानवर आ रहा है पता लग रहा है, खा के जा रहा है। बाकी अपना ये सामान बाहर पे पड़ा, ये तो अपना बस बनते रहेगा जब तक बनेगा। बाकी करंदा अंदर आ गए हैं। करंदा कैसा लग रहा है फिर? बढ़िया लग रहा है। मजा तो है जंगलों पर, रिस्क भी है यार। इसका बहुत है भाई, शेर घूम रहा अगल बगल हमारे यार, हम क्या कर सकते हैं बताओ। सही बात है। और हम ये इतना बड़ा वो लेकर शस्त्र लेके घूम रहे हैं। देखो शस्त्र तो पूरे रहते हैं भाई, इतना बड़ा लेके घूम रहे हैं भाई, खाली थोड़ी है। खाली नहीं। चलो लेट्स गो, देखते हैं कब तक पकता है। इसके पकने का वेट चल रहा है मस्त। तो चलो भाई अभी अपन लोग टेंट के अंदर आए हैं। बाकी सोए नहीं ऐसी बात नहीं, क्योंकि अभी अपना बाहर खाना बन रहा है। मतलब चिकन तो लगभग बन चुका है हमारा 80% और राइस बनना बाकी रह गया। क्यों? और क्या, चिकन 80% पूरा पक गया, थोड़ा चावल बच गया। चावल बच गया। ठीक है, तो लेट्स को वेट करते हैं कब तक बनता है। कैसा बना चिकन? चिकन बताएंगे आप लोगों को, अभी तो खाया नहीं हमने। बट भाई जो उसकी ग्रेवी दिख रही थी ना, ग्रेवी देख के ऐसा लग रहा था कि भाई एक नंबर बना है। बट जब खाएंगे तभी पता लगेगा कि कैसा बना है ना। और क्या, क्यों? चलो देखते क्या सीन रहने वाला है। बढ़िया बना है यार, कैसी बात कर रहा है। जंगल के बारे में बताओ यार, क्या सीन है जंगल का? यार इस जंगल के बारे में क्या बताऊं तुम्हें। इस जंगल में इतने जानवर हैं कि हमें अभी भी डर लग रहा है। लगा लो भाई, अगर नाइट विजन कैमरा रहता ना तो उसको हम बाहर लगा देते और फिर बाहर की हम चहल पहल सुनते रहते और फिर पता लगता कि रात भर यहाँ पे क्या हुआ था। एक नाइट विजन कैमरा जरूर रहना चाहिए भाई अपन लोगों के पास, जिससे कि भाई वो चीज़ ना रात को उस कैमरे में कवर हो जाती कि भाई बाहर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है करके, इस टाइप से ना। चलो देखते हैं क्या आएगा, क्या सीन रहता है। हमले जी आज हमने सारा चीज़ कर लिया रेडी, बट एक चीज़ करना भूल गए भाई। आज हम ना मेन आग लगाना भूल गए। यहाँ पे आग लगाएंगे ना तो उससे जानवर वगैरह पास नहीं रहते। एक तो जंगल ही ऐसा है भाई कि आग लगानी यहाँ पे ज़रूरी है। और अभी आप अपन लोग बातों बातों में आग लगाना भूल गए थे, तो अभी लेट्स गो याद आया कि भाई हमने आग नहीं लगाई है। तो पहले सबसे पहला ज़रूरी काम रहता है कैंपिंग में आके कि अपना छोटा सा एक आग जलता रहे, ताकि उससे अपनी सुरक्षा रहती है भाई। अगर आग नहीं जलेगी ना तो दिक्कत रहती है। चलो पहले अब आग लगाते हैं और खाना बन तो बस बनता रहेगा। खाना अपने करंदा बना रहे और अपन लोग आग लगाते हैं अब तक। ठीक है, चल लगाए। ओके ओके चलो। ये अपनी झाड़ी वाड़ी सारी रेडी हो गई है। आग लगाने के लिए आज हमारे पास मार्चिस भी नहीं भाई। हम कह रहे थे कुछ तो भूले भाई, मार्चिस भूले, बट कोई नहीं, अपने पास ये पेट्रोमैक्स है, ताकि हमारी बहुत आवश्यकता कर रहा है यहाँ पे आग लगाने में। अभी एक पत्ता जला है और ये आग है अपनी। चलो देखते हैं इसको जलता नहीं जलता कुछ इससे। रे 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 ये बाल किसी आग लग जाए ना तो बड़बड़ हो जाएगा। वाह यार, करंदा तो भाई अपने हर चीज़ में एक्सपर्ट है, मजाक साइड के। आग एक पत्ते में लगा दी भाई, एक पत्ता जलाया, एक पत्ते से आग लग गई अपनी पूरी। तो आग देख रहे हो भाई, क्या तगड़ी आग लग गई है। और अभी आग में ना ये पंजे भुने जा रहे हैं, जिनका टेस्ट काफ़ी खतरनाक रहने वाला है। असली मजा तो पंजों का आएगा। चलो अभी पंजे भुने, अरे अरे गिर गया, पंजा गिर गया। आग लगते रहे ना, कोयले बन जाए एक बार तो कोई दिक्कत नहीं है। बहुत तेज आ रही है क्या? तो भी कैसे हमारी आग लग चुकी है फाइनली। देखो दिख रहा है इस वाले एंगल से आग चेक करो कैसी मस्त सी लग रही है। आग लगते रहे ना तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी अपन लोग ने आग लगा दी है और ठंडा इतना महसूस नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी ना थोड़ा गर्मियों का दिन आ गया है। मतलब पूरा तो नहीं आया बट हल्का गर्मियों का दिन आ गया है। और मैं पिछली बार टेंट के इस बगल में आग लगाई थी, बट अब की बार हमने यहाँ पे लगाई एक्चुअली ना, जो उसकी राख वगैरह आती है ना उसके टेंट पे जाती है, बट आज सामने लगाई तो कोई दिक्कत नहीं रहती है। चलो देख रहे हो अभी पंजे भुनने की तैयारी चल रही है यहाँ पे। देखियो अब इसको कैसे ऐसे चबा जाएगा क्या भाई? क्या टेक्निक है, बहुत मजा आ जाना। आर्यन भाई भी पूरी कोशिश कर रहे हैं पंजा भुनने की। अब कोयले बनेंगे करंदा इसमें अब इसमें कोयले बनेंगे फिर सही रहेगी। फिर तुम आग फूक मार के भी जला सकते हैं, कोयले बन जाए तो एक बार। आग देख रहे हो भाई, अब आसपास पूरा अंधेरा, ऐसी झाड़ियाँ है। मतलब कैंपिंग लोग करते हैं खुले में करते हैं, बट अपन लोग की कैंपिंग भाई थोड़ी अलग रहती है, क्योंकि ऐसी झाड़ी में हम लोग कैंपिंग करते हैं। तो वैसे हमारा चिकन लगभग पूरा 99% पक चुका है और अभी हमारी चावल की बारी चल रही है। चावल तो घर से साफ थे, बट अभी थोड़ा यहाँ पे धो रहे हैं हम इसको। और अनुमान लगाया जा रहा है भाई करंदा के द्वारा चावल का। पानी का थोड़ा इसका आइडिया कम है करंदा को है, बाकी तो चिकन के एक्सपर्ट है। पानी इतना है भाई, पानी बहुत है, पानी कमी नहीं है।
आणि ग्लास इसमें डाल देना इसके बाद ना, पानी सही लगा लेना कर अंदर एक ही बार में, लगा दिया मैंने। नीचे तक और भर लो मैं तो करो पानी, हो गया। हो जाएगा। हाँ। चलो भाई पानी वानी भी अपना पूरा रेडी। अब इसको उतार के इसको रखने की बारी आ गई है, इसको सॉरी। तो हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग का भात बन गया, और आज भात देख रहे हो कि भाई क्या मस्त बना है यार, एकदम खुला खुला। भात के भी कारीगर बन गए तुम यार करंदा यार। अब मेरे को होटल खोलना पड़ेगा। सही कह रहा भाई, भात एकदम से ऐसा बना है ना भाई, खुला खुला हो रहा है पूरा। बंद कर दो मेरे ख्याल से। बंद करके सिकते रहेगा। हाँ वो हो जाएगा ना, फरफरा हो जाएगा। चल बंद। तो गाइस फिलहाल अपना चावल वावल और अपना जो चिकन वगैरह था सारा बन चुका है, तो अभी खाने की तैयारी चल रही है मस्त। अभी खाना डाल रहे हैं और खाना खाते हैं, भूख भी लग गई है। देख रहे होगा अभी चावल डल गया तीनों के लिए, तो मस्त खाते हैं और फिर देखते हैं कैसे रहता है। सब्जी है सामने, तो भाई लोग बैठे हैं और खाना खाते हैं। ठीक है, अभी तक तो फिलहाल हमें कुछ यहाँ पे चहल पहल नहीं दिख रही है, तो देखते हैं रात का क्या सीन रहने वाला है। अभी तो बिल्कुल सही चल रहा है अपना सीन। खाना वाना डलने की तैयारी चल रही है। देख लो भाई चिकन देख लो, और चिकन के शेफ देख लो। चिकन के शेफ चिकन डल रहा है अपना मस्त। देख लो भाई 3 थाली है बढ़िया करके। लेट्स गो खाते हैं फिर। तो हम लोग जी फिलहाल भी अपन लोग खाना वाना खा के आ चुका है टेंट के अंदर, और अभी अपना जो रात का सामान है हमने अंदर रख दिया है। रात का सामान है, इसमें दूध है, वो अपना ये अपना पेट्रोमैक्स है, पानी है, चीनी, चाय पत्ती है। रात को क्या भाई चाय पत्ती वगैरह अपने पास है, तो रात को चाय मस्त बन सकती है। तो रात को चाय वगैरह पीएंगे, क्योंकि नींद तो किसी को आने वाली नहीं है भाई। क्योंकि अभी खाना खाते खाते एक आवाज़ आ रही थी, बट हम उस आवाज़ को वो कर रहे थे इग्नोर, क्योंकि उस टाइम हम खाना खा रहे थे ना। बट अगर अब वो आवाज़ आ रही है तो भाई एक बार बाहर जाके चेक करेंगे कि क्या सीन रहता है। ठीक है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से लेटे हैं, लौंडे सब बैठे पड़े हैं। तो अपने भाई लोग देख रहे हो भाई मस्त से यहाँ पे लेटे पड़े हैं। कैसा लग रहा है आर्यन भाई? बहुत बढ़िया लग रहा है। ऐसा लग रहा है हम तो कैलाश पर्वत में लेटे पड़े हैं। माँ कसम से बहुत मजा आ रहा है क्या? बहुत ज्यादा मजा, बिल्कुल। बाहर इतना बर्फ है ना, मैं बता नहीं सकता भाई। मेरे ठंडे से बहुत हालत खराब है। ये देखो कांप रहा हूँ मैं। ये और आज हमारे साथ फर्स्ट टाइम आर्यन भाई आ रखे हैं। आर्यन भाई तो फर्स्ट कैंपिंग है ना आज? हाँ भाई, आर्यन भाई की फर्स्ट कैंपिंग है, बाकी करण दा की सेकंड और मेरी फोर्थ। ठीक है, तो चलो देखते हैं कि आज का क्या सीन रहने वाला है। आज काफ़ी टाइम बाद हमने कैंपिंग बनाई है, मतलब काफ़ी दिन से प्रोग्राम बना था, तो बट हमने कहा चलो आज फाइनली प्रोग्राम को डन करते हैं और चलते हैं। तो आ चुके हैं खतरनाक से जंगल में, जो कि डीप फॉरेस्ट है भाई एकदम से। हम ऐसे जंगलों में आते हैं ना भाई जहाँ पे खतरा ज़्यादा रहता है, क्योंकि सिर्फ हम आप लोग ले आते हैं कि भाई आप लोग थोड़ा वीडियो देख लो, कुछ मज़ा आता है ना। मतलब ऐसा होता है ना, कोई लोग खुले में लगाते हैं और अपन लोग क्या करते हैं पता है, अपन लोग ज़्यादा झाड़ियों में घुस के लगाते हैं भाई। अपन लोग का जो कैंप लगा है अभी वो फुल झाड़ी में लगा है, और यहाँ पे पूरी झाड़ी वाड़ी थी, हमने सफाई करके अपना मस्त कैंप लगा लिया है। तो चलो अब थोड़ी देर लेटते हैं और देख। तो अभी कैसे फिलहाल अभी हम अंदर बैठे थे, और जो अपना चिकन था ना वो भारी था, थोड़ा हमने बचा दिया था, और अभी बाहर से आवाज़ आ रही थी कै कै करके, और ये बंदा भी यहाँ से मुझे ले रहा है कै कै। हालत ख़राब हो रही है। तो बाहर है क्या, ऐसे मोर और की आवाज़ भी आ रही है, और अभी ऐसी आवाज़ आ रही थी। पता नहीं है क्या भाई, सच में भाई मजाक साइड के डर लगा आंखों में आंसू। सच में भाई, मैंने कहा क्या आया अचानक से यार, अचानक से ऐसी आवाज आ रही गए बाहर से। घर को चले, है क्या पता। घर को चले। सोचने वाली बात है भाई, सोचने वाले क्या बात। सुनो क्या बात। तो हम लोग जी फिलहाल अभी रात के बज गए करेक्ट 1, मतलब 1:10 1:15 जो भी हो रहा है। तभी अपन लोग का प्लान बन रहा है कि भाई चाय पीते हैं। ठीक है, तो अभी चाय बनाने की तैयारी चली मस्त अंदर ही भाई। चाय बनाने के लिए अपन लोग बाहर नहीं जाते, अब चाय अंदर ही बनाएंगे मजे से। चाय पीते हैं और फिर थोड़ी बहुत नींद भागेगी, क्योंकि बाहर से आवाज़ भी आ रही थी अभी थोड़ी बहुत। इस चाय में चाय पत्ती डाल दिए पानी में, और अभी चाय का वेट करते हैं, फिर चाय पीते हैं भाई मस्त। इस बार चाय बन गई है, देख सकते हैं आप भाई क्या चाय बन रही है, और लौंडों की बात चल रही है। ठीक है, चाय की चाय बनाई, देख रहे हो भाई चाय क्या मस्त बन रही है। चलो अब चाय पीते हैं मस्त चाय। चलो भाई चाय बन के हमारे हाथ में नहीं आएगी यार। बस बस और बचा लेना, वो भी नहीं पिएगा। शेयर कर लेंगे ना इसमें से, क्यों। हम लोग जी फिलहाल अभी अपन लोग की चाय बन रही थी, और करंदा भी अभी चाय पी रहे हैं। मजा आ गया। नहीं वैसे चाय करंदा ने बताया भाई हार्ड होनी चाहिए, क्यों थोड़ी हार्ड हो रही है कड़क। और आर्यन भाई तो मना कर रहे चाय पीने के लिए। आजा इसमें से सेट मार लेंगे। क्यों नींद आ रही है क्या? नींद आ रही नींद आ रही है। ठीक है, देख चाय। चलो भाई चाय पीते हैं।
ऐसी बनाएगा चाय, वही तकड़ी हार्ड हुई है थोड़ी सी। यही तो होती है कड़क चाय, इसी को कहते हैं। हाँ उतनी बढ़िया पर कड़क हो रही है हल्की सी। कड़क इसी को कहते हैं। ये तो नींद भगाने वाली चाहिए है। चलो जी फिलहाल अभी सारे एक आध नंबर करने। भी यहाँ फेंक रही इसमें तो। चलो भाई चलते हैं इसको। अब जा रहे हैं हम टॉयलेट करने, टेंट के अंदर कर देंगे वरना भाई ढीले हो जाएंगे। चलो चलते हैं टॉयलेट करके आते हैं बाहर। और अभी बाहर से आरती बाहर से खतरनाक वाली तो भी चेक करने भी लेंगे। अभी भाई ये मून चेक करो कितना प्यारा लग रहा है यार। बाहर देख रहे हो मौसम कैसा हो रहा है। और अभी हमने ये भी रखा है, अगर ये सुबह तो गायब गायब होता तो समझ लो बाहर कोई ना कोई जानवर आया था। अभी तो ऐसे का ऐसे ही है। तो हम लोग जी फिलहाल अभी रात के 2 बज गए। तो मैं भी आपको टाइम दिखाता हूँ। तो देखो भाई 2:15 हो चुके रात के। और अभी जस्ट हम लेटे ही थे थोड़ी देर। और बाहर से ना पता नहीं अभी तक तो फिलहाल हमारे टेंट के आसपास कुछ नहीं आया है, क्योंकि अपन लोग का जो चिकन वगैरह था ना वो बाहर ही पड़ा। अभी तक तो कुछ नहीं आया भाई, झूठ की बोलना है। बट जो आवाज़ें आ रही थी भाई अलग ही टाइप से बिल्ली नहीं होती है, डरावनी आवाज आ रही है यार, मजाक से हट के यार। भाई का तो फर्स्ट नाइट है आज। और मतलब वो नहीं होता है कुछ बिल्ली टाइप की आवाज़ उस टाइप की आ रही थी। बट अभी तो कंफर्म नहीं कह सकते क्योंकि भाई इतनी दूर तक कैमरा जा नहीं रहा है और साउंड इतना आएगा नहीं इसमें। और जिस टाइम जैसी आँख जैसी लग रही है ना तो अभी भाई बिल्ली की आवाज़ आ रही है एकदम, जैसे बिल्ली होती ना वैसी कर रही है भाई बिल्ली। मतलब बट वो है क्या ये समझ में नहीं आ रहा है। कुछ तो है बट अभी आसपास नहीं आया है वो जो भी है। ऐसा होता है ना भाई चिकन की खुशबू सूंघ के जानवर आ ही जाता है। अगर सुबह तक वो जो चिकन है वो गायब रहा, हमने बाहर ही रखा ऐसी बात नहीं है तो समझना कुछ ना कुछ था बाहर। अगर नाइट विजन कैमरा रहता तो हम आप लोग को बाहर कैमरा लगा के दिखा देते कि रात को क्या आया था। बट भाई बिल्ली की आवाज़ आ रही है, बिल्ली की नहीं मतलब मोटी मोटी सी इस टाइप से। मतलब मेरे तो करना भी नहीं आ रहा, अजीब अजीब सी आवाज़ आ रही है। तो कोई दिक्कत नहीं भाई, सिर्फ आप लोगों के रिस्क के लिए हम लोग ऐसा कैंपिंग करते हैं, आप लोग के प्यार और सपोर्ट के लिए। तो भाई प्यार और सपोर्ट थोड़ा सा दिखा देना, रिस्क में आते हैं और कैंपिंग करते हैं भाई। ठीक है चलो देखते हैं अभी आगे कैसी निर्णय वाला। 2 बज गया है, बस 4-5 घंटे और रह गए मस्त अपने, फिर निकलते हैं। सुबह होने का वेट करते हैं, सूरज आने का भी तो चाँद ही दिख रहा है भाई मस्त सा। ठीक है चलो देखते हैं आगे कैसे रहता दिखाते हैं आप लोगों को। तो बने ना आगे वीडियो के साथ मज़े आ जाने वाला है। मैं कह रहा थोड़ी देर आँख बंद कर लेता हूँ, लेट आया दिख रहा है। टेंट के बाहर ओस भी दिख रहे हो, ओस कितनी पड़ रही है यार, खतरनाक वाली ओस पड़ रही है बाहर। चलो भाई लेट्स गो देखते हैं कैसे रहता है, आप लोग को दिखाते हैं, एंजॉय करते रहना हमारे व्लॉग में। हम लोग जी फिलहाल हमारी सुबह 4 बजे की चाय भी बन चुकी है, तो ये देख सकते हैं। और ये चाय एक चीज़ की कमी रह गई इसमें, होता है कि चीज़ की छन्ना लाना भूल गए भाई। छन्ना होता ना तो ज़्यादा ये चाय पत्ती आती करम था कि मुँह में चाय पत्ती आ रही, लकड़ी चाय पत्ती लकड़ी लकड़ी आ रही है बाहर की भंगरे की लकड़ी आ रही है। ये अपना बाहर रखा था ना तो लकड़ी फकड़ी भी आ रही है। मतलब एक बार टेस्ट करते हैं। चाय चाय कैसी बन रही है, चाय सही बन रही है। चाय तो ऐसे बनने पे एंकर जैसे कि कश्मीर से हम जैसे वो चाय पत्ती नहीं है कश्मीरी। मदन दा का होटल फेल है। मदन दा का होटल कहाँ ला रहा है, उसको तो फेल कब के कर दिया। उसको तो चिकन भी फेल कर दिया कहा। चिकन ना मोहन दा का होटल की चाय भी फेल हो गई यहाँ। आओ भाई मोहन देख रहे हो अपना कैंपिंग देख रहे हो, आ जाओ चाय पीने, आपको भी इनवाइट है चाय पीने के लिए। चाय पीने के लिए सबको इनवाइट है। गुड मॉर्निंग सुबह की बज गए होंगे 4-5 जो भी बज गया। रात का क्या सीन रहा? चाय पियो, रात का बहुत अच्छा सीन रहा कि आंखें तो बंद हो ही नहीं रही हमारी। रात भर बाहर से पता नहीं कैसी कैसी आवाज आ रही है। रात भर ऐसी आवाज आ रही है ना मैं बता नहीं सकता हूँ। पता नहीं ऐसा लग रहा है आ ही गया आज खाने के लिए। एक तो बाहर हमारा चिकन विकन ऐसी पड़ा है, चिकन भी ऐसी पड़ा है भयंकर। वो पता नहीं किसकी टोक लगी, साले 4-5 पीस बच ही गए। 1 केजी चिकन में 4-5 पीस बच गए तब भी हमारे। हाँ 4-5 पीस बच गए। तो बस तब थोड़ा चाय का मजे ले रहे हैं, एक सारा चाय का यही है। हम लोग जी गुड मॉर्निंग, क्या हाल है सभी के, वेलकम बैक टू द न्यू एपिसोड। भाई सुबह हो चुकी है तो देख लो भाई नज़ारे सुबह के, क्या नज़ारे हैं भाई, सुबह सुबह के नज़ारे हैं। सुबह का बज गया करेक्ट 6। तो निकलते टाइम दिखाता हूँ मैं आपको एक बार, टाइम क्या हो रहा है बता। करेक्ट 6:01 हो रहा है। चलो चलते हैं लस्को बार की तरफ। फाइनली सुबह हो चुकी है, 6 बज गए। जैसे तैसे रात काट दी है तो अब निकलते हैं सेट सूट, वरना भाई मोहल्ले के लोग उठेंगे। तो तुम पता है लोगों की आदत है बातें बनाना, इससे पहले कि उनकी बातें बनाने से पहले अपन लोग निकल जाते क्यों। चलो निकलते हैं।
चलो गाइस फाइनली रात कट चुकी है। मतलब रात को हमारे साथ बहुत तगड़ा वैसे होता है डेली भाई, आवाज़ें आती है बट अपन लोग इग्नोर करके सिर्फ आप लोग के लिए भाई कैंपिंग करते हैं। तो चलो भाई लेट्स गो, निकलते हैं घर की तरफ, टाइम हो गया है। उन लोग बात उड़ जाते हैं ना तो भाई उल्टा उल्टा समझते हैं कि भाई ये लोग जंगल में क्या कर रहे हैं। लोगों का तो काम है भाई बातें बनाना, आप लोगों को पता ही है। तो अगर ज़िंदगी में सक्सेसफुल होना है तो भाई लोगों को इग्नोर करके चलना पड़ेगा, ये ज़िंदगी का उसूल है। चलो हम भी चल ही रहे हैं, चलते फिर लेट्स गो, देखते हैं कैसे रहता है, आएगा दिखाते हैं, निकलते हैं घर की तरफ। हम लोग जी फाइनली घर पहुंच चुके भाई, सुबह के 6:30 हो गए। आधा घंटा में पैकिंग करने में लग गया था, 10-15 मिनट लगेंगे, 10-15 मिनट आने में लग गए। और ये देख लो भाई सुबह का मौसम, क्या ठंडा सा मौसम लग रहा है भाई। सुबह आई थी एक झलक नींद 5 बजे, उसके बाद तो फिर उठाया दिया था भारत करंदा ने। चलो लेट्स को आज के ब्लॉग कहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, कैंपिंग वीडियो आएगी तो भाई कमेंट करो, कैंपिंग वीडियो चाहिए नहीं चाहिए तो तब भी कमेंट करो, कोई दिक्कत नहीं है। मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर कैंपिंग पसंद आई तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सब्सक्राइब जरूर करना भाई को। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बी सेफ, बी हैप्पी, टेक केयर, बाय।